नमस्कार दोस्तों, हार्दिक स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल घरेलू इलाज पर। दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे सर्दी, खांसी, कफ और जुकाम दूर करने वाला घरेलू नुस्खा। अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से परेशान हैं इस सर्दी के मौसम में तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी खास है। आज की वीडियो में जानेंगे सर्दी, खांसी, कफ दूर करने वाला घरेलू उपाय। तो दोस्तों जैसे ठंड के मौसम आते तो ठंड के मौसम में जो समस्या अधिकांश देखी जाती है वह है सर्दी, खांसी, कफ। जी हाँ दोस्तों, सर्दी, खांसी, कफ एक संक्रमण बीमारी है जो एक आदमी से लेकर के दूसरे आदमी में श्वास के माध्यम से फैलने लगते हैं। तो आप चाहते हैं अपने सर्दी, खांसी, कफ को दूर करना, तो हमारे वीडियो में आज की जो वीडियो में बता रहे हैं इस नुस्खे को प्रयोग करके आप अपनी सर्दी, खांसी, कफ को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों नुस्खे बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू वाला बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मैं जैसे वीडियो डालूं मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे अच्छे वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों सर्दी, खांसी, कफ दूर करने के लिए पुराने समय से जो दवा प्रयोग किए जा रहे हैं वह है अदरक। जी हाँ दोस्तों, अदरक में अधिक मात्रा में सल्फर होता है, एंटीबायोटिक के गुण होते हैं जो संक्रमण फैलाने वाले बैक्टीरिया को खत्म करते हैं, जीवाणु को खत्म करते हैं और ये सर्दी, खांसी, कफ के जीवाणु को भी तुरंत खत्म करने का काम करता है, सर्दी, खांसी को ठीक करने का काम करता है। दोस्तों सर्दी, खांसी, कफ ठीक करने के लिए अगर आप मेडिसिन दवा का प्रयोग करते हैं तो मेडिसिन दवा हमारे शरीर में जाकर के नुकसान पहुंचाते हैं और इन्फेक्शन करने का काम करता है। और अगर आप जो आयुर्वेदिक दवा का प्रयोग करते हैं, हालांकि थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन बिल्कुल ही जड़ से सर्दी, खांसी, कफ फैलाने वाले बैक्टीरिया को खत्म कर देता है और दोबारा सर्दी, खांसी, कफ को लौटने नहीं देता। तो दोस्तों सर्दी, खांसी, कफ खत्म करने के लिए आप इस तरह से अदरक रख लीजिए और आपको अदरक को चबा करके खाना। जी हाँ, आप कच्चे अदरक को चबा करके खाइए। कई लोग इसे चाय में मिला करके पीते हैं तो इससे अच्छे बेनिफिट नहीं मिल पाते, लेकिन अगर आप इसे कच्चे चबाकर खाते हैं तो इसमें जितने भी पोषक तत्व हैं, इसमें जितने भी विटामिन मिले हुए हैं, संक्रमण को खत्म करने वाला जो इसमें गुण मिले हुए हैं वह आपको पूरी मात्रा में कच्चे चबाने से मिल जाते हैं। अगर आप चाय में मिला करके पीते हैं तो नहीं मिल पाते। तो इस तरह से आप एक कच्चा अदरक रख लीजिए, कच्चे अदरक आपको रख लेना है और सुबह शाम दोपहर 3 बार बिल्कुल ही चबाकर खाना है। आप देखेंगे केवल इसके 2 ही दिनों के प्रयोग से आपके सर्दी, खांसी, कफ, जुकाम खत्म हो जाएंगे। सर्दी, खांसी, कफ, जुकाम खत्म करने के लिए यह आयुर्वेदिक दवा पुराने समय से प्रयोग किया जा रहा है और यह दोस्तों अचूक और आज तक असफल नहीं हुआ। यह दवा ये सभी तरह के सर्दी, खांसी, कफ, जुकाम को खत्म करने का बेहद ही अचूक और रामबाण आयुर्वेदिक दवा है। तो अगर आप चाहते हैं सर्दी, खांसी, कफ को दूर करना तो यह घरेलू उपाय कर सकते हो, इस आयुर्वेदिक दवा का प्रयोग कर सकते हो। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे यह वीडियो आपके लिए यूजफुल जरूर रहा होगा। हो सके तो हमारे इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करें ताकि जो लोग भी सर्दी, खांसी, कफ, जुकाम की समस्या से परेशान है उनके भी परेशानी खत्म हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे नई महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक्स, नमस्कार।